तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। अच्छा हमको सिखा रिया है। अबे तू है कौन? तू खेलेगा फ्री फायर? हट बे। कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? गो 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 ये कहाँ फंस गया भाई मैं? टेक्नोलॉजिया टेक्नोलॉजिया। एक सेकंड। प्यारी समझ गई। भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप? बैगन। मुझे अपने घर जाना है। ऐसा मत करो मेरी जान, लाइफ में कुछ अच्छा करो यार। मेरा मुंह तो निकल गई, क्या बताऊं? अरे बाबा ये क्या है? तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा है क्या? क्यों? क्या हुई? अपने साथ मत जोड़िए हमको, अलग है। लेकिन एक सेकंड। हाय दैया। अरे बाबा बिल्कुल रिक्स नहीं लेने का है? रुको जरा सबर करो। मैं गरीब हूँ। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। तो उससे मेरा क्या फायदा? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अच्छा ठीक है, समझ गया। हट बे।